गौर से सुनो, तभी हंसी आएगा। लड़के को खांसी हो गई तो दादाजी ने कहा, ये ले एक पैक पी ले, खांसी चली जाएगी। लड़का, दारू पीने से क्या खांसी चली जाएगी? दादाजी, एक पैक पीने से मेरा घर चला गया, पूरी जमीन चली गई, और तो और तुम्हारी दादी भी चली गई, तो तुम्हारी खांसी क्या चीज है? बड़े दिनों के बाद सास ने बहू को कुछ मीठा बनाने के लिए कहा, तो बहू किचन में कुछ मीठा बनाने लगी। किचन से खुशबू आई तो सास बोली, बहू क्या हलवा बना रही हो? तभी हलवा जल गया तो बहू बोली, माँ जी हलवा नहीं, जलवा बन गया।